अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक, उम्मीद है कि सब खैर से होंगे। आज आप लोग के लिए 2 बर्ड फॉर सेल लेकर आया हूँ, एक शजरों में से और एक बिल्कुल जो है ना ब्लैक, जेट ब्लैक। बहुत ही आउट क्लास के बर्ड है, दोनों बन जोड़े ठुके हुए जोड़ों में और डबल हाइट के मुर्गे, बड़े हाइट के। ठीक है, हाइट आप इनकी चेक कर सकते हो। ये सलेटा मुर्गा जा रहे हैं स्वात कबल, ये कार्गो कर रहे हैं आज स्वात कबल। ठीक है, अल्लाह भाई को नसीब करे, ये आज कार्गो करेंगे। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मज़ीद जितने भी हमारे पास फॉर सेल बर्ड्स आएंगे इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। ठीक है, ये मुर्गा चेक कर लो, इसकी स्टैंडिंग पोजीशन चेक कर लो, सिर्फ बिल्कुल जेट ब्लैकों में। ठीक है, फाइटर ब्लड लाइन से। जिस भाई को भी फिर चाहिए वो व्हाट्सएप पे हमसे रब्ता कर ले। व्हाट्सएप नंबर है हमारा 031195138110 0311 95 13 810 031195138110। लोकेशन हमारी है पेशावर। दोबारा तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ठीक है, ताकि हम जितने भी बर्ड्स लेकर आएँ आप ही के लिए लाते हैं ताकि आप लोगों को अपडेट मिले। क्योंकि बहुत भाई आ जाते हैं ना, कहते हैं कि यार आप हर मुर्गे के बारे में कहते हैं ये सेल हो चुका है, ये सेल हो चुका है। तो ये इस वजह से मैं आपको कहता हूँ कि सब्सक्राइब कर ले ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करता हूँ तो डायरेक्टली आप लोग को उधर शो होगी। ठीक है, क्योंकि बाद में आपके पास वीडियो आएगी, आप मुझे सेंड करेंगे व्हाट्सएप पे, तो मैं लाजिमन कहूँगा कि ये सेल हो चुका है। तो ये 2 बर्ड्स आ जाएँ, जिस भाई को भी पिच चाहिए तो व्हाट्सएप में मैं उसको पर्सनल में वीडियो सेंड कर दूँगा। ठीक है, एक शजरा है और ये दूसरा जो है मुश्का है। तब तक इजाज़त चाहता हूँ, अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। वस्सलाम।